श्रीमद होम रेमेडीज में आपका स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि गर्भावस्था में अगर आप खराटे ले रही हैं तो हाई बीपी की निशानी है। खराटे की समस्या तो कई लोगों को होती है और इससे वो खुद परेशान रहते हैं, और सिर्फ वही परेशान नहीं रहते हैं, घर वाले भी परेशान रहते हैं, उनकी नींदें उड़ जाती है। खराटे आने की समस्या स्वास्थ्य के लिए खतरनाक साबित हो सकती है, खासकर से जब आप गर्भवती हैं, क्योंकि गर्भावस्था में खराटे हाई बीपी की निशानी हो सकते हैं। खराटे की मुख्य वजह नाक या मुंह से हवा के आवागमन में किसी प्रकार का अवरोध उत्पन्न होना होती है। यह अवरोध कई कारणों से होता है, जैसे कि नाक की हड्डी का टेढ़ा होना, टर्बिनेट्स में सूजन आना, नेजल पॉलिस, गले की मसल्स कमजोर होना या जीभ मोटी होना। इसके अलावा टॉन्सिल फूलने और एडिनॉइड की समस्या भी खराटों की वजह बन सकती है। खराटे सेहत के लिए खतरे की घंटी है। खराटे स्वास्थ्य संबंधी विकारों से लेकर उच्च रक्तचाप तक होने का इशारा देते हैं। खराटों से होने वाले स्वास्थ्य संबंधी विकारों को एप्रिया कहते हैं। इसमें व्यक्ति हर खराटे के साथ तकरीबन 10 सेकंड तक सांस लेना ही बंद कर देता है और फिर नींद की अवस्था में तेज आवाज के साथ खूब सांस लेने की कोशिश करता है। एप्निया ब्लड प्रेशर के हाई होने का एक मुख्य कारण है। जो लोग तेज खराटे लेते हैं उनके हृदय में रक्त का दबाव बढ़ जाता है। गर्भावस्था के दौरान महिलाओं को विशेष देखभाल की जरूरत होती है। बच्चे की सेहत के तार मां के सेहत के साथ जुड़े होते हैं। ऐसे में गर्भवती महिला को अपने स्वास्थ्य के प्रति अतिरिक्त सावधानी बरतने की जरूरत होती है, लेकिन बावजूद इसके कुछ परेशानियां आने जाने अनजाने ही पिछले दरवाजे से आई जाती है। नींद में खराटे भी एक ऐसी ही दिक्कत है। आप भले ही इसे लेकर बहुत सजग न हो, लेकिन मामूली सी लगने वाली यह परेशानी न सिर्फ गर्भवती महिला के लिए बल्कि उसके गर्भ में पल रहे बच्चे के स्वास्थ्य के लिए चिंता का विषय बन सकता है। यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन के शोधकर्ताओं ने गर्भावस्था के दौरान सोते वक्त नींद में खराटे भरने वाली महिलाओं को होने वाली संभावित परेशानियों के बीच सूत्र तलाशे हैं। 1700 से अधिक महिलाओं पर किए गए अध्ययन में यह पता चला है कि 1/4 महिलाओं को प्रेगनेंसी के दौरान सोते वक्त खराटे लेने की शिकायत थी। ऐसी महिलाओं में हाई ब्लड प्रेशर की आशंका का भी उन महिलाओं की अपेक्षा दुगनी होती है जो सोते वक्त खराटे नहीं ले रही थी। गर्भावस्था के दौरान अगर इस परेशानी का इलाज नहीं किया जाता है तो जीवन के लिए भी खतरनाक साबित हो सकता है। इस अध्ययन के प्रमुख जो लेखक थे डॉक्टर लुइस ओब्रायन, उनके मुताबिक लगातार खराटे ही महिलाओं में हाई ब्लड प्रेशर की वजह बन रहे थे। हम ये भी जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर हाई ब्लड प्रेशर रहता है तो इसकी वजह से बच्चे अपेक्षाकृत छोटे पैदा हो सकते हैं। उसमें प्री टर्म डिलीवरी भी हो सकती है। शोधकर्ताओं ने यह भी बताया कि खराटे का उपचार यदि कर लिया जाए तो हाई ब्लड प्रेशर की परेशानी को कम किया जा सकता है। तो यदि आपको भी इस तरह की कोई परेशानी है तो इसको हल्के में मत लीजिए। आप बेहतर होगा कि फौरन डॉक्टर से संपर्क कर इस दिक्कत से आप निजात पाए। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपनी कमेंट दीजिए।